Greetings everyone, welcome to English Talk. In today's video we will learn a new story named The Mischievous Crow. First I will read the paragraph. You can listen and repeat after me so that you will also learn and practice English. Let's get started. The Mischievous Crow. There stood a big banyan tree in a small village. The travelers passing by sat in the cool shade of the big banyan tree. A kind-hearted person had kept large pots of water for the thirsty travelers. The travelers would drink the cool water and then proceed on their journey. There stood a big banyan tree in a small village. एक छोटे से गांव में एक बहुत बड़ा बरगद का पेड़ हुआ करता था. द ट्रेवलर्स पासिंग बाय सेट द कूल शेड ऑफ द बिग बनियन ट्री. द ट्रेवलर पासिंग, जो यात्री होते हैं वो जब पास जब वहाँ से गुजरते थे तो वो बनियन ट्री की जो बरगद का पेड़ था उसकी छाया के नीचे बैठते थे. A kind-hearted person had kept large pots of water for the thirsty travelers. जो दयालु लोग थे उन्होंने एक बहुत बड़ा पानी का जो पॉट यानी मटका होता है वो प्यासे यात्रियों के लिए रखा था. The travelers would drink the cool water. जो यात्री थे वो उसका ठंडा पानी पीते थे and then proceed on their journey. और उनकी यात्रा आगे बढ़ाते थे. In the thick branches of the tree there lived many birds. In the afternoon animals rested peacefully under the tree. In the thick branches of the tree, इस पेड़ की जो बड़ी शाखाएं थी उसमें there lived many birds. उसमें बहुत सारे पक्षी रहा करते थे. इन द आफ्टरनून, दोपहर में, एनिमल्स रेस्टेड पीसफुली अंडर द ट्री. जो जानवर होते थे वो पेड़ के नीचे शांतिपूर्वक आराम करते थे. आगे वाली इमेज में जो आपने देखा होगा कि कुछ गाय भैंस ये सब और यात्री हैं वो सब उस पेड़ के नीचे आराम किया करते थे. इन दिस ट्री There also lived a crow who was mischievous and rude by nature. He would sit on the branches of trees and play pranks. Sometimes he would sit on the rooftops and caw for a long time. He would disturb the peaceful neighborhood by his loud and harsh cawing. In this tree, ye jo ped tha, There also lived a crow who was mischievous and rude by nature. इस पेड़ पे एक कौवा भी रहा करता था जो शरारती और नेचर से स्वभाव से कैसा असभ्य था. He would sit on the branches of trees and play pranks. वो पेड़ की शाखाओं पर बैठ जाता था और सबके साथ शरारत या मजाक किया करता था. Sometimes he would sit on the rooftop. कई बार वो एकदम ऊपर वाली छत पर बैठ जाया करता था और मतलब सब ऊपर ही ऊपर. एंड को फॉर अ लॉन्ग टाइम, और कहाँ की आवाज़ लंबे समय तक निकाला करता था. को मतलब कौवा जो आवाज़ करता है, जो उसकी जो आवाज़ होता है उसको को बोलते हैं. ही वुड डिस्टर्ब द पीसफुल नेबरहुड बाय हिज लाउड एंड हार्श कॉविंग. ये वो क्या चाहता था कि वो जो शांतिपूर्वक उसके अड़ोस पड़ोस वाले रहते थे उनको परेशान करना चाहता था उसकी कठोर और ऊंची आवाज़ से. सबको परेशान किया करता था काएं काएं करके. जो अगल बगल में उसके जो नेबरहुड रहते थे उनको. वन आफ्टरनून अ फ्लॉक ऑफ स्वान्स केम एंड पर्च्ड
on the banyan tree to rest. A traveler was fast asleep under the banyan tree, but the rays of the sun fell on his face through the openings between the leaves. One of the swans saw this and spread its large wings over the traveler's face to protect him from the heat. One afternoon, ek din dopahar mein, a flock of swans came. Flock of swans matlab hanson ka jhund. Ek din dopahar mein hanson ka jhund aaya and perched on the banyan tree to rest. Aaram karne ke liye jo bargat ka ped tha us par baith gaya. A traveler was fast asleep under the banyan tree, but the rays of the sun fell on his face through the openings between the leaves. एक जो यात्री था उस पेड़ के नीचे घोड़े बेच कर सो रहा था, पर जो सूरज था उसकी जो किरणें थी उसके फेस पर आ रही थी, जो पेड़ के पत्ते थे उनके बीच में होकर, पेड़ के पत्तों के बीच में होकर सूरज की जो किरणें होती उसके फेस पर आ रही थी. वन ऑफ द स्वान सॉ दिस एंड स्प्रेड इट्स लार्ज विंग्स ओवर द ट्रैवलर्स फेस टू प्रोटेक्ट हिम फ्रॉम द हीट. उनमें से जो एक स्वान था, वो हंस था, जो उसने देखा तो उसने क्या किया, अपने जो पंख थे वो फैला दिए, जिससे कि वो फैला दिए तो उसका जो ट्रैवलर था उसका फेस कवर हो जाए और वो उसको बचाव कर सके सूरज की किरणों से, हीट से, गर्मी से. फैला देने से उसके फेस पर उसकी छाया आ गई जिससे वो उसको गर्म नहीं लगेगा. द mischievous एंड jealous क्रो could नॉट bear दिस sight. ही immediately decided टू प्ले अ prank. ही hovered ओवर द traveler, excreted ऑन his फेस एंड flew अवे. द mischievous एंड jealous क्रो could नॉट bear दिस sight. जो शरारती और ईर्ष्यालु कौवा था वो इस दृश्य को देख नहीं पाया, सहन नहीं कर पाया. ही इमीजिएटली डिसाइडेड टू प्ले प्रैंक. उसने तुरंत फैसला किया कि मैं इसके साथ शरारत करूँगा. ही होवर्ड ओवर द ट्रैवलर, वो जो था ट्रैवलर यात्री के ऊपर आया और उसके फेस पर उसने एक्सट्रैक्ट मतलब मलमूत्र त्याग करना, गंदगी करना, उसके मुंह पर उसने गंदगी की और वहाँ से उड़ गया. देखो यहाँ पे हम देख सकते हो, द ट्रेवलर वॉक अप एंड वाइप हिज फेस. ही गॉट अप एंड लुक्ड अप. He saw the swan who had spread its wings. The swan was unaware of what had happened below. The traveler woke up. जो traveler था वो जग गया and wiped his face. और उसने अपना face पोंछा साफ किया. He got up and looked up. वो उठा और उसने ऊपर देखा. He saw the swan who had spread its wings. उसने हंस को देखा जिसने अपने पंख फैला रखे थे. द स्वान वॉज अनअवेयर ऑफ वॉट हैड हैपेंड बिलो. जो स्वान था, हंस था, वो नहीं जानता था कि नीचे क्या हुआ है. द ट्रैवलर थॉट दिस स्वान मस्ट हैव एक्सक्रेटेड ऑन माय फेस. ही बिकेम वेरी एंग्री, पिक्ड अप अ बिग स्टोन एंड थ्रू इट एट द स्वान. इट हिट द स्वान्स चेस्ट एंड वाउंडेड इट बैडली. द ट्रैवलर थॉट, जो यात्री था उसने सोचा, दिस वन मस्ट हैव एक्सक्रेटेड ऑन माई फेस. ये जो स्वान है इसी ने मेरे फेस पर गंदगी की है. ही बिकेम वेरी एंग्री, वो बहुत गुस्से में था. पिक्ड अप अ बिग स्टोन, और उसने एक बड़ा सा पत्थर उठाया एंड थ्रू इट एट द स्वान, और उसने स्वान की तरफ फेंका. इट हिट द स्वान्स चेस्ट, और उसने वो कहाँ जाकर लगा, जो स्वान की चेस्ट थी वहाँ लगा. वाउंडेड इट बैडली, और वो बुरी तरीके से घायल हो गया. इन दिस वे द क्रोज
prank almost took the life of the kind swan. इस तरीके से जो कौवा था उसके prank से और उसकी swan की एक तरह से जान जा सकती थी. The swan narrowly escaped death. जो swan था वो बड़ी मुश्किल से उसने अपनी जान बचाई, या कह सकते हैं बाल बाल उसकी जान बची. डू नॉट कॉज हार्म टू एनीवन. किसी को भी बिना बात परेशान नहीं करना चाहिए, नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए. मोरल ऑफ द स्टोरी. यहाँ मैंने स्टोरी के कुछ वर्ड्स लिखे हैं, जिसमें एक है मिस्चिवियस यानी शरारती, बनियन ट्री बरगद का पेड़, थ्रस्टी प्यासा, प्रोसीड आगे बढ़ना, रूड असभ्य, प्रैंक शरारत, रूफ टॉप छत, कौ कौवे की आवाज़, हार्श कठोर, फ्लॉक ऑफ स्वान हंस का झुंड, पर्च बैठना, फास्ट असलीप घोड़े बेच का सोना, बैर सहन, साइट दृश्य, वाउंड घायल, नैरोली एस्केप्ड बाल बाल बचना. प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब. थैंक यू फॉर वॉचिंग.